जो सेल्फ दिख रहा है ये स्कूपी का है, होंडा की स्कूपी का। ठीक है, इसमें सेल्फ का इतना बुरा साउंड आ रहा है ना, इतना बुरा साउंड समझिए कि आता ही नहीं है। इतना बुरा साउंड तो मैंने कभी सुना ही नहीं था, इतना बुरा साउंड आ रहा है सेल्फ का। ठीक है, तो मैंने इसको क्या किया, सेल्फ खोला, उसके बाद से मैं सोचा कि बैंडेक्स भी खोल लेता हूँ, शायद बैंडेक्स से आवाज़ ज़्यादा आ रहा हो। ठीक है, तो फिर मैंने बैंडेक्स उसका क्लच खोला, क्लच कवर। ठीक है, बैंडेक्स निकाला मैंने, बैंडेक्स निकाला तो उसमें देख रहा हूँ कि ये बैंडेक्स तो पूरा ही फेल है, एकदम पूरा कटा हुआ है, एकदम पूरी तरह से कट गया था। और इसका स्प्रिंग इसमें जो होता है ना, स्प्रिंग तो 1% का भी नहीं दिख रहा है, कहाँ है कहाँ गया कुछ आता पता नहीं है, पूरी तरह से कट गया है। ये साउंड अभी बैंडेक्स हम नया चेंज करेंगे, उसके बाद से सेल्फ भी सर्विस करेंगे इसका। सेल्फ सर्विस करने के बाद से, बैंडेक्स चेंज करने के बाद से फिट करके देखेंगे साउंड कैसा आ रहा है। तो स्टार्ट करते हैं इसका सेल्फ सर्विस।